गाड़ी करोला 2020 मॉडल है। उसके फ्रंट हब के बैरिंग आवाज़ कर रहे थे। बैरिंग इसकी चेंज कर रहे हैं, दोनों बैरिंग इसकी आवाज़ कर रहे हैं, दोनों बैरिंग इसकी चेंज कर रहे हैं। न्यू बैरिंग जापानी बैरिंग प्लस कर रहे हैं। कंप्लेनों के अंदर से बैरिंग कंप्लेन निकाल रहे हैं हब के अंदर से। पुराना बैरिंग इसका निकाले हब के अंदर से। अब इसके अंदर नया बैरिंग प्रेसिंग करने, ये नया बैरिंग प्रेसिंग कर रहे हैं इसके अंदर। चला पुराना बैरिंग ये है और नया बैरिंग कंप्लेन के अंदर प्रेसिंग हो गया बिल्कुल।